आज का मौसम काफी तगड़ा हो गया है और ये बारिश देख रहे हो, ठंडी हवा बहुत काफी चल रही है। आ जाए इधर भी जल्दी। मजा तो आएगा पर ठंड बहुत है, मुझे ठंड लग रही है। ऊपर से हाथ धो लो। आज का ब्लॉग यहीं खत्म करते हैं तो ओके।